तो नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास है स्प्लेंडर VS4 बाइक और इसमें सेल्फ लेने के बाद में खटन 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 की आवाज़ आ रही है। तो वो आवाज़ क्यों आ रही है तो हम बताएंगे। तो इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए जरूर दोस्तों। तो चलो हम बताते हैं। अभी इसका इग्निशन ऑन करते हैं और इग्निशन ऑन करने के बाद में हम पता करते हैं कि इसमें किस तरह का साउंड आ रहा है। तो पता चला है कि इसके मैग्नेट कवर के अंदर से साउंड आ रहा है। तो मैग्नेट कवर को हम ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में आपको बताएंगे कि किस तरह का इसमें साउंड आ रहा है, क्यों आ रहा है इसमें साउंड। तो तब तक आप हमारे चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए। तो खोलने के बाद पता चला कि इसमें जंग पैदा हो चुकी है पानी जाने के कारण, जिससे ये इतना सारे प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसकी स्लब की चेन किट है वो नया डालना पड़ेगा और इसके साथ में इसको क्लीन करेंगे, रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने के बाद में हम आपको बताएंगे कि इसके साउंड किस तरह से इसका अच्छे से आवाज़ दे रहा है। तो इससे पहले मैं आपको बता दूँ, इधर एक होल आता है बारीक सा, तो उस होल को आप क्लीन रखिए और इसकी मैग्नेट की कवर की पैकिंग है वो अच्छे से लगाए और लगाने के बाद में आप अपनी बाइक को दूर से चेक करिए। धन्यवाद।